आपने कभी सोचा है गुड्स गार्ड कैबिन में इलेक्ट्रिसिटी क्यों नहीं दी जाती? बिजली ना होने के कारण गुड्स गार्ड को तपती गर्मी में बिना पंखे और लाइट के रहना पड़ता है। तो इसके पीछे क्या कारण हो सकता है, आइए बताता हूँ। इंडियन रेलवेज का रेल नेटवर्क बहुत ही बड़ा है और मालगाड़ियों को बहुत दूर दराज के इलाकों में जाना पड़ता है, जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी तो अवेलेबल होती ही नहीं है। दूसरा प्रॉब्लम ये है कि गुड्स गार्ड की ड्यूटी बिना इलेक्ट्रिसिटी के भी हो जाती है, जैसे कि मालगाड़ी की देखभाल करने में कोई इलेक्ट्रिसिटी नहीं लगती, तो गुड्स गार्ड का काम बिना इलेक्ट्रिसिटी का भी चल जाता है। इसलिए रेलवे उन पे ज्यादा ध्यान